हेलो दोस्तों, मैं हूँ विशाखा और आप सबका स्वागत है मेरे किचन में। आज हम बनाएंगे बाकरवड़ी। ये महाराष्ट्रन डिश है और खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। ये एक प्रकार की नमकीन डिश है और चाय के साथ खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। बाकरवड़ी को बना के आराम से 15 से 20 दिनों तक खाया जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं बाकरवड़ी बनाना। पहले हम आटा गूंद लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने 1 कप मैदा लिया है। चाहे तो आप इसके जगह गेहूँ का आटा इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आधा कप बेसन डालेंगे इसमें। 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। स्वाद के अनुसार नमक और 2 बड़े चम्मच हम तेल डालेंगे। क्लीन हाथ से आटे को अच्छे से मिक्स करते हैं ताकि तेल आटे को अच्छे से लग जाए। अब इसमें आवश्यकता अनुसार पानी मिला के इसका सख्त आटा गूंथ लेंगे। आटा हमारा सेमी हार्ड होना चाहिए। अब आटे को हम चिकना होने तक गूंथ लेते हैं। तो अब देखिए आटा गूंथ के रेडी है। अब इसे हम कपड़े से ढक लेते हैं और 20 मिनट के लिए इसे हम साइड में रख देंगे। तो तब तक हम बाकरवड़ी का मसाला बनाएंगे। इसके लिए मैंने 4 बड़े चम्मच किसा हुआ सूखा नारियल लिया है, उसे हम मिक्सी में डाल देते हैं। 1 बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे। 2 बड़े चम्मच बेसन डालेंगे। 1 बड़ा चम्मच सौंफ, 1 छोटा चम्मच ज़ीरा, 1 बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, 1 बड़ा चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, 1/4 चम्मच गरम मसाला पाउडर, 1 छोटा चम्मच आमचूर पाउडर, 1/4 चम्मच हींग, 2 बड़े चम्मच चीनी, 1 छोटा चम्मच खसखस यानी पॉपी सीड्स, 2-3 बड़े चम्मच खट्टी मीठी इमली की चटनी डालेंगे। इमली की खट्टी मीठी चटनी कैसे बनाते हैं इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप उसे चेक कर सकते हैं। तब ढक्कन लगा के इसे हम पीस लेते हैं। बाकरवड़ी बनाने के लिए इस तरह मसाला होना चाहिए हमारा। 20 मिनट्स के बाद हमारा आटा भी सेट होकर रेडी है। इसे हम फिर से गूंथ लेते हैं और आटे को हम 2 हिस्सों में डिवाइड करेंगे। अब आटे का एक पोर्शन लेंगे और इसे हम गोल आकार देंगे। जिस तरह हम रोटी बेलते हैं वैसे ही हमें इसे बेलना है। तो उससे पहले मैं थोड़ा सा मैदा डस्ट कर रही हूँ इसके ऊपर। चपाती की तरह इसे हम बेल लेते हैं। इसे बेलते वक्त हमें थोड़ा मोटा ही बेलना है, रोटी को हमें पतला नहीं बेलना है। बाकरवड़ी का जो हमने मसाला बनाया है वो इसके ऊपर हम लगाएंगे। रोटी के ऊपर हमें तेल या पानी लगाने की ज़रूरत नहीं है। इमली की चटनी के कारण मसाला में मॉइस्चर है तो मसाला आसानी से चिपक रहा है रोटी के ऊपर। इवनली मसाला लगाएंगे हम। जिस तरह कोई चटनी या जैम स्प्रेड करते हैं वैसे ही हम इस मसाले को स्प्रेड करेंगे। बस किनारों के और नहीं लगना चाहिए, ये ध्यान रखें। तो देखिए अब मसाला अच्छे से लग गया है। अब केयरफुली इसे हम रोल करते हैं। आटे को हम टाइट रोल करेंगे। अगर ये लूज़ हुआ तो तलते वक्त प्रॉब्लम हो सकती है, यानी बाकरवड़ी तलते वक्त किनारों से अलग होगी। इसके लिए इसे हमें टाइट रोल करना है। अब लास्ट के हिस्से को हम केयरफुली बंद करेंगे। फिर से इसे हम रोल करते हैं ताकि मसाला आटे को अच्छे से चिपक जाए। और इस रोल को हमें थोड़ा फैलाना है इस तरह। पहले किनारे के हिस्से को कट करते हैं और समान आकार में इसे कट कर लेते हैं। अब बाकरवड़ी को हम ऊपर से हल्के हाथ से प्रेस करते हैं ताकि मसाला बाहर ना निकल सके। इसी तरह हम बचे हुए आटे की बाकरवड़ी तैयार कर लेते हैं। अब हमारी सारी बाकरवड़ी फ्राई करने के लिए रेडी है। तेल को मैंने धीमी आंच पर गर्म करने के लिए रखा हुआ है। तो हमें केयरफुली एक एक करके बाकरवड़ी को डालना है तेल में। तेज़ आंच पर नहीं फ्राई करना है हमें, खस्ता होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे।
अगर हम इसे तेज़ आंच पर फ्राई कर लेंगे तो बाकरवड़ी कुरकुरी नहीं होगी और ये अंदर से पकेंगी नहीं। बीच बीच में हम कलछी से पलटते रहेंगे ताकि ये इवनली फ्राई हो सके। 10 से 15 मिनट लगेंगे हमें फ्राई करने के लिए। जब तक ये पूरी तरह से गोल्डन कलर की नहीं होती तब तक इसे हमें फ्राई करना है। तो फ्रेंड्स देखिए हमारी बाकरवड़ी फ्राई होकर रेडी है। तो इसे हम टिश्यू पेपर में निकाल लेते हैं। बाकरवड़ी ठंडी होने के बाद इसे हम एयरटाइट डिब्बे में रखेंगे और इसे हम 15 से 20 दिनों तक स्टोर कर सकते हैं। मसाले बनाने के लिए हमने जो इंग्रेडिएंट्स लिए हैं उसके कारण हमारी बाकरवड़ी बहुत ही टेस्टी बनी है। तो आप भी इसी तरह घर पे बाकरवड़ी बनाइए और इवनिंग के टाइम में चाय के साथ इसका मज़ा लें। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी इसका फीडबैक आप मुझे कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई रेसिपी। स्टे हेल्दी, बाय बाय।